हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, आज हम आपको बेनाड्रिल ड्राई कफ सिरप के फ़ायदे और यूज करने का सही तरीका बताएंगे। दोस्तों, जिन लोगों को सूखी खांसी लगातार आती है और कभी कभी खांसते खांसते आंखें लाल हो जाती हैं और उल्टियां तक आ जाती हैं, तो ऐसे में आप बेनाड्रिल ड्राई कफ सिरप बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन लोगों के गले में दर्द और खुश्की हो जाती है उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छा असरदार साबित होती है। अब बात करते हैं इसे पिया कैसे जाए, तो मैं आपको बता देता हूँ। इसे आप बड़ों को एक ढक्कन पीने के बाद हल्का गुनगुना पानी कुछ देर बाद पी सकते हैं। सिरप को कभी भी पानी में मिलाकर नहीं पिया जाता है दोस्तों, क्योंकि इसकी दवाई की मात्रा कम हो जाती है। इसे आप दिन में 3 बार पी सकते हैं। दोस्तों, इसे आप अधिक मात्रा में नहीं पिएं, क्योंकि इसे अधिक पीने से नींद भी ज़्यादा आती है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके कॉम्पोजिशन की। तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथर्पेन और हाइड्रोब्रोमाइड आईपी होता है। इसे 6 से 12 साल वालों को 5 ml दी जाती है और बड़ों को 10 ml दे सकते हैं। दोस्तों, बेनाड्रिल कफ सिरप जॉनसन कंपनी की होती है। ये डॉक्टरों का भरोसेमंद सिरप होता है। ये सभी मेडिकल स्टोरों पर आसानी से मिल जाती है। इसका प्राइस 100 रुपये होता है। ये 100 ml की बोतल में आती है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए थैंक यू।